बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आने वाले दिनों के दौरान कराची समेत सिंध में शुरू होने वाली मानसून की शदीद से मूसलाधार बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। महकमा मौसम डॉक्टर हनीफ की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक आने वाली मज़ीद 2 से 3 रोज़ के दौरान खासकर कल से मानसून बारिशों का एक और नया सिलसिला कराची, हैदराबाद, सक्खर, नवाशाह, लालकाना, बदीन, ठट्ठा, थरपारकर, नगर पारकर, मीरपुर खास, दादू, उमरकोट, टंडवालिया, शिकारपुर, कमर, शहदादकोट, जफराबाद, सांगर, शहदादपुर, सिजाउल, मोरो, नौशेरा फिरोज, कंडियारो, दादू, कमर, शहदादकोट, पनवाकिल, खैरपुर समेत सिंध के तमाम इलाकों को मुतासिर करेगा, जो आने वाले मजीद 2 से 3 रोज के दौरान कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में वक्फे वक्फे से जारी रहेगा। जबकि इस हवाले से बात की जाए तो 8, 9 और 10 जुलाई के दौरान बारिशों का यह सिलसिला वक्फे वक्फे से कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में जारी रहेगा, जबकि इस दौरान कहीं हल्की से तेज तो कहीं पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है, जबकि चंद इलाकों में तेज से मूसलाधार बारिश हो सकती है। हर जगह मूसलाधार बारिश का इम्कान नहीं, जबकि बारिशों का यह सिलसिला 10 जुलाई तक जारी रहेगा और फिर से कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में मौसम इंशाल्लाह खुशगवार हो जाएगा।